मेरे को हासिल करना है। अपना फोटो दिखा ले, फोटो आ जाओ मेरे पास। ओके, आप क्या कर रहे हो? आदि काम कर रहे हैं। आपको अच्छा लगता है ये काम करना? कूड़ा है यहाँ पे। कोई बात नहीं, आप काम कर लो थोड़ा थोड़ा। ये कूड़ा है यहाँ पे सामान में। ये मिल गया आपको स्टोन? आपको मिट्टी से खेलना अच्छा लगता है? यार पूरा काम है यहाँ पे। मिल गया, एक और स्टोन मिल गया। आपको स्टोन नहीं चाहिए? क्या चाहिए आपको फिर? हाय आदि, आप क्या कर रहे हो? आदि, आप क्या कर रहे हो? आप क्या कर रहे हो? आदि काम कर रहे हैं। इधर देखो, हाय गाइस बोलो। आदि कर रहे हैं काम। आज आदि कहाँ पे आए हैं? मिल गया आपको स्टोन। आदि कहाँ आए हैं आज बताओ? आदि गांव में आए हैं ना? अरे, और यहाँ तो कंस्ट्रक्शन हो रही है ना? ये देखो। और आदि यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। हाय गाइस बोल दो प्लीज। थोड़ा सा काम। वाओ, अरे वाओ, कितनी अच्छी मिट्टी है ना? ऐसे ही डालिए। ओके आदि, बस और काम नहीं करो, इधर आ जाओ।